कुछ साल पहले ये सिचुएशन हुई थी। मेरे फिश अचानक रैपिडली हाफ रही थी। ना टेम्परेचर में हैवी फ्लक्चुएशंस थे, ना टैंक में कोई चेंजेस की गई थी, ना ऑक्सीजन की कमी थी क्योंकि फ़िल्टर तो चल ही रहा था। पानी टेस्ट करने के बाद मुझे पता चला कि सब कुछ ठीक ही था और अब फिशेस भी नॉर्मल हो गई थी। बट फिर भी सबसे पहले चीज़ मैंने वाटर चेंजेस किए। 30% वाटर चेंज करने के बाद चीज़ें थोड़ी और बेटर हुई। फिशेस अब नॉर्मली और पीसफुली जहाँ वहाँ घूमने लगे थे। तो ये चीज़ हो क्यों रही थी पता नहीं, बट इससे मैंने एक चीज़ तो समझी थी कि हर चीज़ के पीछे कोई रीज़न होना ज़रूरी नहीं होता। कुछ चीज़ें बस होती है, कामली हर चीज़ को हैंडल करोगे तो सब ठीक हो जाता है। आपको क्या लगता है, अगर आपके टैंक में ऐसी कोई चीज़ दिखने मिले तो आप क्या करोगे?